हाय फ्रेंड, हम लोग अच्छी तरह से वॉश कर लिया। आप लोग देख सकते हैं। अब ये दोनों बेयरिंग को निकलना है। आप लोगों के पास ऐसे कूलर होना चाहिए। पहले ऐसे लगा लेते हैं, उसके बाद इसको इधर टाइट कर देंगे। देख सकते हैं ऐसे निकल गया। जो क्या है, हम लोग इसका अच्छी तरह से साफ़ कर लिया। अभी एक एक करके सब बेयरिंग इसमें बैठाएंगे। सबसे पहले हमारा आ गया 6302, जो क्या यहीं पे लगेगा। नेक्स्ट आ गया हमारा 6301, जो है 6202। सिक्स 301, जो कि 2 बेयरिंग लगता है इसमें। इसका हो गया 6301। इसके लगेगा उसके लिए। तो अब इधर पिनियन बोल